हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने कल ही अमेज़न से एक मल्टीमीटर जो है परचेज किया था और इसका जो मॉडल है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये मॉडल नंबर है और आज इसमें क्या दिक्कत आ रही है देखिए आप। जैसे ही मैं इसको कंटिन्यूटी चेक करने के लिए यहाँ पे लेके आता हूँ तो एक इसका आप खुद ही देख लीजिए हो क्या रहा है। बेसिकली यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करने के लिए वायर कनेक्ट करने से पहले ये बजिंग साउंड आना बजना स्टार्ट हो जाता है और ये रुक नहीं रहा है। तो प्लीज़ किसी को भी बताओ कि इस प्रॉब्लम क्यों आ रही है, तो प्लीज़ मुझे इसका सॉल्यूशन बता दीजिए। और मैं ये कहूँगा कि इस तरह के मीटर आप परचेज मत करिएगा। चाइनीज़ मीटर हैं एंड इसने मेरे पैसे वेस्ट करवा दिए हैं। मैं इसको रिटर्न भी अब नहीं करने वाला हूँ यार। बट आप लोग इस तरह के मीटर परचेज करने से प्लीज़ बचिएगा एंड कुछ अच्छी क्वालिटी का परचेज कर लो एक बार, क्योंकि सस्ते जो है ना वो रुलाते हैं, जैसे मुझे रुला दिया है। प्लीज़ कोई सोल्यूशन हो तो बताइएगा यार, प्लीज़। थैंक यू।